हेलो फ्रेंड कौन आपण फोन स्पीकर रो साउंड आसवा बंद हो बहुत कम साउंड शुणा जाऊँगी साउंड ही शुणा जाऊनी आसी फ्री रे मोबाइल एमती किसी हिडन सेटिंग्स पसैबे जैसे आपड़ से सेटिंग को निश्चय मोबाइल करने फोन स्पीकर को नुआ बन पारे मोबाइल सर्विस सेंटर नहीं किसी बार दरकार नहीं मोबाइल स्पीकर चेंज करार दरकार नहीं मोबाइल एमती किसी सेटिंग अच्छी फुल रे ऑन है जो स्पीकर रो आवाज शुणा को मिले स्पीकर रो साउंड ठीक रे शुणा जाए बहुत सारा लोक देखी मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम हेले सर्विस सेंटर मोबाइल नहीं कि जाती स्पीकर चेंज करती एमती किसी करार दरकार नहीं मोबाइल भीतर एमती किसी सेटिंग देती जदि आप सेटिंग को करने चाहे मोबाइल स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारे स्पीकर ठीक रे साउंड शुणा को मिल जदि आप जानापी चाहते सेटिंग कौन केमी करके स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारे तो निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखूँ। हेलो फ्रेंड मो ना सचे आप समस्त को स्वागत करुच्ची मोर रोपनल टीए पड़िया वीडियो स्टार्ट करने आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री रे लाइक करेंगे चैनल को प्रथम थर आसे चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन टिपि ऑल सिलेक्ट करने को जमार फुलेबे नहीं। तो आसंतो फ्रेंड मु आपन को जणाई दोची जसे आपन मोबाइल स्पीकर रो आवाज आसबा बंद होइछबा बहुत कम साउंड सुनबा को मिलुची स्पीकर रो केमे स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारिबे तो मोबाइल सेटिंग्स ओपन करिवे सेटिंग ओपन कला परे स्क्रोल करके तलक आसबे तले देखिए ऑप्शन अच्छे साउंड एंड वाइब्रेशन सिलेक्ट करेंगे जहाँ भी मुझे सेटिंग बतेबी सब मोबाइल आपको ये सेटिंग ऑप्शन मिल सेटिंग कौन जन आगे गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री रे लाइक करेंगे आपको लाइक आमको मोटिवेट मिले निहाती फ्री को निज सांग मान सहित व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप जो भी हम निहाती शेयर करेंगे जदि आप फ्रेंड मोबाइल में स्पीकर प्रॉब्लम होची ये फ्री देखिकी स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक कर नहीं पारे। आसला पर सेटिंग को साउंड एंड वाइब्रेशन ये देखिए ऑप्शन अच्छी वॉल्यूम सिलेक्ट करेंगे ये चेक करने वॉल्यूम ये ठीक अच्छी ना नहीं ठीक अच्छे जब वॉल्यूम आप कम करके रखिए वॉल्यूम बंद थो स्पीकर रो केमी साउंड शुणा मिले स्पीकर साउंड आसबनी जो वॉल्यूम चेक करने ठीक अच्छी सब ठीक अच्छे ताले ये बैक करेंगे तापर स्क्रोल करके तलक आसबे तले देखिए गोटे ऑप्शन देखा मिले डू नॉट डिस्टर्ब यही ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो ये आप देखिए डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग फुल रे ऑन होदी आप घर छोट छुआ अच्छा फुल ये सेटिंग ऑन कर आप फुल ऑन कर जदि डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन थी ताले स्पीकर बहुत कम साउंड शुणा को मिले वा स्पीकर साउंड ही आसबनी ठीक अच्छे तो निहाती ये सेटिंग को बंद करके रखिए एवं आप स्पीकर ठीक रे साउंड शुणा को मिले ये सरा प्रथम सेटिंग ये सेटिंग कर सारापर सेकेंड सेटिंग करी बैक करी ये आप देखिए ऑप्शन देखा मिले साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स सिलेक्ट करी जहाँ पर ये देखिए ऑप्शन अच्छे इक्वालाइजर सिलेक्ट करी नॉर्मल सेट्स पॉप रे क्लासिक जज रे रॉक रे सेट्स जदि ये ऑप्शन भर जेकोसी गोटे ऑप्शन सेट्स ताले कौन हम जमी नॉर्मल सेट्स जदि जो आप गेम खेलेंगे ठीक है तो साउंड शुणा को मिले कि जिते आप म्यूजिक प्ले करेंगे वीडियो प्ले करके देखिए से टाइम स्पीकर बहुत कम साउंड आसो तो कौन करेंगे ये कस्टम रे सिलेक्ट करके रखिए कस्टम सिलेक्ट करेंगे तापर तले देखिए 10 dB जदि ये कम थी फुल करेंगे एवं स्पीकर आपन को ठीक रे साउंड शुणा को मिले ठीक अच्छे सेकेंड सेटिंग इक्वलाइजर कस्टम रे सेट करने ये करवा नंबर 3 सेटिंग बैक करेंगे ये देखिए ऑप्शन क्या मिले एड ऑफ साउंड ये सेटिंग ऑन करेंगे एड ऑफ साउंड ऊपर क्लिक करेंगे गोटे हिडन सेटिंग ओपन ये आप देखिए सेटिंग बंद थी ये सेटिंग को ऑन करेंगे सेटिंग ऑन कलापर तले देखिए एड ऑफ साउंड फॉर सिलेक्ट करेंगे ये आपको तीनोटी ऑप्शन क्या मिले मीडिया एंड कॉल्स ओनली मीडिया ओनली कॉल्स जदि ये ओनली कॉल्स ओनली मीडिया सेट्स जदि ओनली कॉल्स सेट रोचे ऊपर स्पीकर रू आपको ठीक है साउंड शुणा को मिले जब आप कॉल क्या सहित कथा हे तो कौन करेंगे मीडिया एंड कॉल्स यही ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे ये ऑप्शन सिलेक्ट कले कौन हम ऊपर स्पीकर ठीक है साउंड शुणा को मिले तल स्पीकर ठीक है साउंड आसो तापर तले देखिए अंडर 30 इयर्स ओल्ड रे सेट्स तले देखिए ऑप्शन अच्छे ओवर 60 इयर्स ओल्ड यही ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे जिते बड़े एज 60 वर्ष ऊपर को होइछे तो कम शुणा जाए आप समस्त जानते एज हो गलापर टे कम शुणा जाए अधिका साउंड दरकार से कौन करेंगे ओवर 60 इयर्स ओल्ड सिलेक्ट करेंगे जार ए 60 वर्ष ऊपर को अधिका साउंड दरकार तो एमती आप फोन स्पीकर बहुत जोर रे आपको साउंड शुणा को मिले ठीक अच्छे ये सेटिंग करने कर सारापर बैक करेंगे पुणी बैक करेंगे ये देखिए तले ऑप्शन अच्छी हियरिंग इनहांसमेंट यही ऑप्शन सिलेक्ट करी बहुत सारा ऑप्शन देखा मिले तले देखिए गोटे ऑप्शन अच्छी मोनो ऑडियो यही सेटिंग बंद थी
यही सेटिंग को ऑन करेंगे। यही सेटिंग ऑन कलापर कौन हम आप मोबाइल स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम अच्छे स्पीकर प्रॉब्लम ठीक हो मोनो ऑडियो केवल ये सेटिंग को ऑन करेंगे तले जहाँ भी ऑप्शन देखुं ये सेटिंग किसी चेंज करेंगे मोनो ऑडियो केवल ये सेटिंग को ऑन करेंगे स्पीकर प्रॉब्लम ठीक हो ये चारोटी सेटिंग कर सारापर नंबर 5 सेटिंग करेंगे गोटे ट्रिक निज मोबाइल अप्लाई करेंगे से ट्रिक को अप्लाई करने मोबाइल जो प्ले स्टोर देती प्ले स्टोर ओपन करी तापर सर्च उपर क्लिक करी ये सर्च करने भी वॉल्यूम बूस्टर लिखिक सर्च करेंगे सबुठार ऊपर एप्लिकेशन देखा मिले वॉल्यूम बूस्टर गॉडदेव ये एप्लिकेशन डाउनलोड करेंगे मुझे रेटिंग देखो 4.2 रेटिंग आप देखुं 5 कोटी अधिका डाउनलोड कर सारी ठीक अच्छे तो यही ऐप डाउनलोड करने प्ले स्टोर रु सापर ऐप ओपन करी ओपन कलापर यही परमिशन को अलाउ करी सेटिंग ऑप्शन अच्छी सेटिंग उपर क्लिक करी सेटिंग्स रे क्लिक करी जहाँपर दुईटी ऑप्शन टिक ऑप्शन चेक करने टिक ऑप्शन लगे माने सिलेक्ट करी तले ऑप्शन अच्छी मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सिलेक्ट करी जहाँपर देखिए आप मोबाइल ये 100% सेट तो 100% सेट करके रखिए स्पीकर बहुत जोर रे साउंड आसो स्पीकर खराब हो पारे ये 60% सेट करके रखिए ठीक अच्छे बैक करी देखिए वॉल्यूम ये वॉल्यूम जब कम थी फुल करने किसी प्रॉब्लम हेनी तले देखिए गोटे ऑप्शन अच्छे बूस्ट ये बूस्ट पूरा फुल करेंगे प्रथम कौन करी 20% सेट करी 20% कलापर एवं निज मोबाइल गोटे म्यूजिक गोटे गीत प्ले करेंगे भिडियो प्ले करके चेक करेंगे साउंड ठीक आसूची ना आसुनी स्पीकर रु जदि आपको लगुच साउंड कम आसूची ताले कौन करेंगे पुणी 10% बढ़ेबे 30% सेट करके रखिए तापर पुणी आउे म्यूजिक प्ले करेंगे जेकोसी गोटे म्यूजिक प्ले करूँ भिडियो प्ले करके देखो स्पीकर केमी साउंड आसूची जदि तापर आपको लगुच स्पीकर रु कम साउंड आसूची ताले एवं 40% सेट करके देखिए ठीक अच्छे जदि साउंड ठीक आसला ये बढ़ेबार दरकार नहीं जदि ये आप डायरेक्ट फुल करे ताले स्पीकर बहुत जोर साउंड आसो स्पीकर एमती खराब हो पारे स्पीकर फाटी पारे तो पूरा डायरेक्ट फुल करेंगे प्रथम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करेंगे 10% थे चेक करेंगे 20% चेक करेंगे 30% चेक करेंगे तो देखिए जो परसेंट आप साउंड ठीक आसूँ स्पीकर तापर कौन करेंगे बढ़ेबे जदि आप 5टी सेटिंग निज मोबाइल कर नौते देखिए स्पीकर नुआ हो स्पीकर बहुत जोर रे क्लीयर साउंड आपको शुणा मिले आ स्पीकर चेंज करार दरकार नहीं जदि आपको वीडियो भल लगे वीडियो किसी भी जाना मिलला निहाती वीडियो लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।